ज़्यादा जानकारी और लेटेस्ट अपडेट्स के लिए हमारी वेबसाइट पर जाएं www.sansaniwaldairyfarm.com, लिंक इन द डिस्क्रिप्शन। सभी भाइयों को सुरेंद्र सनसनीवाल की तरफ से नमस्कार, सत श्री अकाल, राम राम, सलाम। आज एक बार फिर हम अपने फार्म पे ही हैं और काफ़ी दिनों से बहुत सारे भाइयों की डिमांड आ रही थी कटड़ियों की। तो कटड़ियाँ ज़्यादा मिलती नहीं हैं, बढ़िया क्वालिटी की बहुत ही कम मिलती हैं। तो ये जो कटड़ियाँ हैं, ये 4 कटड़ियाँ आज अपने फार्म पे हैं, ये मैं दिखाऊंगा आपको। तो सबसे पहले एड्रेस बताना चाहूँगा। गांव का नाम पुर, तहसील भवानीखेड़ा, जिला भिवानी, हरियाणा में है। और 4 कटड़ियाँ हैं अभी अपने पास। सबसे पहले इनका चेहरा दिखा देता हूँ। जो अपना जो गांव है ये जींद, हिसार और रोहतक से लगभग 50-55 किलोमीटर की दूरी पे है। लगभग ये कहेंगे कि तीनों जो ये बड़े शहर हैं इनके लगभग सेंटर में है। तो ये जो 4 कटड़ियाँ आज अपने फार्म पे हैं, इन चारों को मैं दिखाता हूँ आपको। बढ़िया दूध के लाइन की, लगभग 14 से 18 किलो दूध वाली भैंसों की। और इसमें जो 2 कटड़ियाँ हैं वो HLDB के सीमन की और 2 कटड़ियाँ जो हैं वो पंचायती बुल की हैं। तो इसमें ये जो कटड़ी है ये पहले नंबर पे बंधी हुई, ये पंचायती बुल की है, लगभग 14 महीने की है। नीचे से देखिए थनों की क्वालिटी बढ़िया, चारों थन अलग अलग हैं, अच्छी है, साफ़ सुथरी कटड़ी है। और इसका रेट भी मैं आपको वीडियो के लास्ट में तीनों कटड़ियों का जो रेट है वो बताऊंगा और जो बड़ी कटड़ी है उसका भी बताऊंगा। ये जो 2 नंबर पे कटड़ी है ये भी पंचायती बुल की है। देखें बिल्कुल छोटे सींग की बनेगी, बहुत ही सुंदर कटड़ी हैं सारी की सारी। और जैसा कि मैं कह रहा हूँ कटड़ियों की डिमांड ज़्यादा होती है लेकिन मिलती बहुत कम है। तो ये कटड़ी भी पीठ पुट्ठा अच्छा और चारों थन इसके भी अलग अलग, थोड़ी सी पूंछ वाइट है। ये देखिए थनों की क्वालिटी बहुत ही बढ़िया, चारों थन दूरी पे हैं, अच्छे हैं। तो ये जो है 2 कटड़ियाँ दोनों पंचायती बुलों की हैं। इससे आगे जो 2 कटड़ियाँ हैं ये जो है HLDB के सीमन की है। ये जो कटड़ी है इसके सीमन का हमें पता नहीं है, लेकिन जो आगे वाली कटड़ी है उसका जो है बुल वो बहुत ही मशहूर बुल है, उसके बारे में बताऊंगा मैं। बिल्कुल छोटे सींग की कटड़ी है, हाइट लेंथ अच्छी है, लगभग 15 महीने की उम्र है इस कटड़ी की। तो इसके जो है थनों की क्वालिटी इसकी भी बढ़िया है। ये देखिए चारों थन अलग अलग हैं, बिल्कुल थोड़ा सा जो कटड़ी है डर रही है और अच्छी कटड़ी है, हाइट लेंथ अच्छी है, पीठ पुट्ठा अच्छा। ये जो कटड़ी है ये बहुत ही बढ़िया, माँ का दूध 18-19 किलो। और इसका जो फादर है वो M29 है, हरियाणा गवर्नमेंट का जो HLDB का बहुत ही मशहूर बुल है M29, और बिल्कुल ओरिजिनल सीमन की है। जहाँ से ली है वहाँ जो डॉक्टर हैं वो खुद जाके CIRB से सीमन लेके और फिर इसको प्रेग्नेंट उन्होंने करवाया है, इसकी माँ को प्रेग्नेंट करवाया था। और ये M29 की बेटी है। ये देखिए इसका जो नीचे का सिस्टम है ये बहुत बढ़िया, चारों थन इसके भी अलग अलग हैं और ऊंचाई, पीठ पुट्ठा बहुत ही बढ़िया। तो ये 4 कटड़ियाँ अपने पास सेल के लिए अवेलेबल हैं। इसमें जो 2 कटड़ियाँ पहले और दूसरे नंबर पे हैं इनका जो रेट है वो 35 हज़ार रुपये है। और जो ये इससे आगे कटड़ी है तीसरे नंबर वाली, इसका भी रेट 35 हज़ार रुपये है। और जो लास्ट में जो कटड़ी है इसका जो रेट है वो 50 हज़ार रुपये है। तो ये 4 कटड़ियाँ अपने पास बिक्री के लिए उपलब्ध हैं और रेट सभी का मैंने बता दिया है। जो लास्ट वाली कटड़ी इसके 50 हज़ार, बाकी तीनों के 35 हज़ार। ठीक है भाइयों, सभी भाइयों का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। सभी को मेरी तरफ से नमस्कार।